हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल अभिषेक आर्ट स्पेस। फ्रेंड्स, जैसा कि आपने थंबनेल देखा है, हाउ टू यूज सॉफ्ट पेस्टल कलर, उसके लिए हमने एक बर्ड का पिक लिया है। तो आइए उसका पहले स्केच करते हैं, फिर उसकी कलरिंग करते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल एंड प्रेस बेल आइकन, जिससे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे।